हेलो गाइस, क्या हाल चाल है गाइस। अगर आपके भी फोन में से आवाज नहीं आ रहा है तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। जैसे आपके फोन में कोई कॉल कर रहा है या मैसेज आ रहा है या आप कुछ भी सॉन्ग सुन रहे हो, कोई भी गाना बजा रहे हो तो उसमें आवाज़ ही नहीं आ रहा है, कोई भी वीडियो देख रहे हो तो आपके फ़ोन में आवाज़ ही नहीं आ रहा है, तो भाई आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ। देखो, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कीजिएगा। यहाँ पर ये वाला सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, आपके फ़ोन में भी होगा, या अगर नहीं मिल रहा है तो आप ऊपर में यहाँ पर क्लिक करके सर्च भी कर सकते हो। आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। नीचे स्क्रॉल करिएगा तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। आपके फ़ोन में हो सकता है और भी नीचे मिले या बीच में भी मिले, आप सिंपली इस वाले ऑप्शन को ढूंढ लीजिएगा। देन आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। देखो, ऊपर में ही आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड मोड का, तो ये आपके फ़ोन में किसी से गलती से हो जाता है, यार कोई जान से तो नहीं करता है, किसी से गलती से हो जाता है। देखो यहाँ पर म्यूट सिलेक्ट है, आपको इसको हमेशा साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके रखना है। इससे क्या होगा, आपके पास साउंड आता रहेगा। ये पहला सेटिंग आप कर लीजिएगा। देन दूसरे सेटिंग में आप नीचे स्क्रॉल करते हो तो यह आपके फ़ोन में ऊपर भी मिल सकता है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का, आप इस पर क्लिक करते हो तो इसका मतलब क्या होता है, ये डू नॉट डिस्टर्ब एक मोड होता है जिसको अगर आप ऑन कर देते हो तो आपके पास कुछ भी नोटिफिकेशन, मैसेज, कॉल नहीं आता है, या आता भी है तो उसमें आवाज़ नहीं आता है। तो ये यहाँ पर देख सकते हो मेरे फ़ोन में चालू है, गलती से कभी कभी चालू हो जाता है, तो आपको इस वाले सेटिंग को यहाँ से क्लिक करके बंद कर देना है। ये भी सेटिंग आप कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप यहाँ पर बैक आ जाएगा। बैक आ जाने के बाद मैं और भी बैक करता हूँ तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। गाइज, यहाँ पर एक मेन सेटिंग है जिसके कारण बहुत सारे लोग अपना आवाज़ सुन ही नहीं पाते हैं अपने फ़ोन का। तो यहाँ पर एक रिंगटोन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखो ये सिलेक्ट है साइलेंट पर, तो मेरे पास कितना भी कॉल आएगा, कितना भी कुछ भी आएगा, मेरे को आवाज़ सुना ही नहीं देगा क्योंकि ये साइलेंट पर इसका रिंगटोन ही सिलेक्ट है। तो आपको इसको यहाँ से चेंज कर लेना है। आपको जो भी रखना है यहाँ से आप उसको कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बस आपको ये सभी एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद और भी नीचे आप स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन एंड वाइब्रेशन पैटर्न का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करके ये सभी को भी चेक कर लीजिएगा। अगर आपका साइलेंट पर सिलेक्ट होगा तो आपको कोई भी मैसेज का आवाज़ नहीं सुनाई देगा। आपको जो भी मैसेज का आवाज़ यहाँ पर रखना है आप उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये आपका वाइब्रेशन हो गया। फिर बैक आ जाएगा, यहाँ पर आपको कॉल वाइब्रेशन पैटर्न का ऑप्शन मिलता है, आप ये सभी को एक बार चेक कर लीजिएगा। मेन पॉइंट ये वाला ऑप्शन आप ज़रूर चेक कीजिएगा, ये आपका हमेशा साउंड वाला ऑप्शन पर सिलेक्ट रहना चाहिए। बस आपको ये सभी सेटिंग कर देना है। उसके बाद आप रिसेंट में जितना भी एप्लीकेशन है आपके फ़ोन में सभी को हटा दीजिएगा। देन आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करना है। फिर आप अपने फ़ोन को चलाओ, आपके पास जिसका भी कॉल आएगा आपका फ़ोन बिंदास चलेगा, आपको बिल्कुल आवाज़ आएगा। तो जाओ इस सेटिंग को ट्राई करो एंड रिजल्ट आप कमेंट में बताइए। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो डू सब्सक्राइब।